जी अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल चाल है। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आज हम आपको बताएंगे रॉ पैरट के बेबी जो हैं इनमें मेल और फीमेल का डिफरेंस। अच्छा, इनको रॉ पैरट भी कहते हैं और इनको पहाड़ी पैरट भी कहते हैं, ठीक है। और इनकी सबसे मेन जो खसूसियत होती है, ये ग्रीन रिंग नेक से मुख्तलिफ होते हैं। इनका साइज़ भी बड़ा होता है और हेल्थ भी बड़ी होती है, ठीक है। ये आप देखें, ये आपको नज़र आ रहा होगा, इसके ऊपर जो है ना रेड स्पॉट भी होते हैं, ठीक है। ये सबसे मेन आपको ये बता रहा हूँ, रॉ पैरट और रिंग नेक में डिफरेंस। जो रॉ पैरट होता है उसके जो है ना ये इस तरह के रेड स्पॉट होते हैं शोल्डर पे। कुछ लोगों को मेल और फीमेल का डिफरेंस का नहीं पता होता और उन्होंने पेयर भी लगाना होता है, या किसी के पास जाते हैं मिसाल के तौर पे, या तो वो दोनों मेल ले आएंगे या दोनों फीमेल ले आएंगे। तो दोस्तों मैं आपको बताता हूँ मेल और फीमेल का डिफरेंस। सबसे पहले मैं आपको मेल का बताता हूँ। मेल की भी कुछ निशानियाँ होती हैं। आप ये देखें, ये मैंने इस पीस को उठाया, ये मेल है। ज़रा क्लोजअप करें आप, ये देखें। मेल की जो चोंच होती है ना, ये थोड़ी बड़ी और सख्त होती है। और एक सबसे मेन इसके नोज़ आप देखें, इसमें भी काफ़ी डिफरेंस होता है। फासला आप देखें, इसका चौड़ा होता है, ठीक है। और ये देखें हेड इसका, आप देखें हेड भी इसका बड़ा होता है और गुलाई में होता है। ये मेल है, ठीक है। और फीमेल का भी अब मैं आपको बताता हूँ। फीमेल भी बहुत इजी है, कोई इतना मुश्किल नहीं है। आप कहीं भी जाएंगे आपको इजीली पता चल जाएगा। ये अब देखें, ये फीमेल है। इसकी नोज़ देखें सबसे पहले आप, इसका गैप कम है, ठीक है। और इसकी चूंच आप देखें, चूंच भी लाइट है, ठीक है। और ये इसका हेड देखें, हेड भी इसका छोटा है। ये सबसे मेन निशानियाँ होती हैं इसकी। और सबसे मेन एक और चीज़ आपको बताऊँ, फीमेल जो होती है उसकी दुम जल्दी निकलती है। मेन और वाज़िया जो डिफरेंस है ना, वो ये होता है कि फ़ीमेल की जो चोंच होती है वो बारीक और नोकदार होती है। ये आप देखें, ये देखें, आपको नज़र आ रही होगी, ठीक है। और इसी तरह मैं अब मेल पकड़ के आपको दिखाता हूँ। ये आप देखें, देख लिया होगा आपने, मेल की चोंच डार्क भी होती है और नोकदार भी कम होती है। अब जिन भाइयों ने पेयर बनाना है तो ये मैंने बड़े आसान तरीके से आपको बता दिया है, कोई इतना मुश्किल नहीं है। अब आपने जब भी जाना है और ये आपने चीज़ें नोट करनी है तो इंशाल्लाह आपको कोई भी धोखा भी नहीं देगा। पेयर आपने लेना है। सबसे मेन आप दो बच्चे लेके आए, उसमें आपका फ़ायदा भी है। मेल और फीमेल लेके आएँ। अगर ये आपके घर के बच्चे बड़े होते हैं तो ये आपके पास ब्रीड बहुत अच्छी करते हैं। और अक्सर लोग ये भी कहते हैं कि जो है ना, ये साल के 1 साल के बाद 2 साल के पास ये ब्रीड करते हैं। 1-2 साल में ये ब्रीड नहीं करते मेरे भाई। साफ सीधी सी बात है, ये अगर आपके घर के पैरट है ना तो ये आपके पास 4 साल में ब्रीड करेंगे। लेकिन ये है कि 4 साल में जब ये ब्रीड करेंगे तो फिर ये बहुत अच्छी ब्रीड करेंगे। ये आपके साथ मानूस भी होंगे और ब्रीड भी अच्छी करेंगे। तो दोस्तों आपको कैसी लगी मेरी वीडियो, ये आपने मुझे कमेंट सेक्शन में लाजमी बताना है। और मैं बिल्कुल यूट्यूब में जो है ना मेरा न्यू चैनल है, तो मुझे आप लोगों की सपोर्ट की भी ज़रूरत है। और इंशाल्लाह इस तरह की चीज़ें मैं आपको और भी बहुत सारी बताता रहूँगा। तो आपने मुझे लाइक करना है, सब्सक्राइब करना है और शेयर भी करनी है मेरी वीडियो को, ठीक है। बहुत शुक्रिया, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।